हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू द ब्रांड न्यू व्लॉग। और अभी बजे 6 और मैं उठ चुका हूँ क्योंकि एक्चुअली क्या है कि रात को एक्चुअली हुआ क्या कि जो हमारा लड्डू है उसकी थोड़ी तबीयत ख़राब हो गई थी क्योंकि एक दो दिन से क्या है कि बारिश हुई है, उसकी वजह से मौसम थोड़ा ठंडा हो गया और उसकी वजह से लड्डू की थोड़ी मतलब होता है ना कि कफ सा हो गया है, तो उसकी वजह से रात को अच्छे से नींद भी नहीं आ पाई क्योंकि बार बार लड्डू उठ रहा था, उसको नींद भी अच्छे से नहीं आ रही थी। तो अभी इसलिए जल्दी उठ गया आज मैं। वैसे तो उठ तो जाता हूँ लेकिन आज थोड़ा जल्दी उठ गया और अभी लड्डू भी उठ गया है क्योंकि उसको भी अच्छे से नींद नहीं आ पा रही है। तो अभी हम लेके जाएंगे उसको डॉक्टर के पास। पहले चाय वाय बन रही है हमारी, दिखाता हूँ आपको। ये हमारी चाय, निकिता बना रही है चाय। लड्डू, ओ लड्डू, ये हमारा लड्डू, इसकी देखो तबीयत खराब हो गई है। लाई कैसे हो गया है, हाँ लाइक गुमसुम सा हो गया है। तो बस हमारी चाय वाय बन रही है और हमारी छुटकी देखो गर्मियों के अंदर भी ओढ़ के सो रही है अच्छे से। ओए ओए छोटू, गुड मॉर्निंग। ये तो लेट तक सोएगी। और ये देखो मेरा नीचे बिस्तर। एक्चुअली क्या है कि बेड पे 4 लोग नहीं सो सकते, इसलिए मैं नीचे सोता हूँ क्योंकि अब यार ये है कि बच्चे परेशान ना हो जाए। 4 जो सो सकते हैं लेकिन यार वो एडजस्ट नहीं हो पाता ढंग से, इसलिए मैं थोड़ा खुला सोता हूँ। तो फिर मैंने अपने बिस्तर नीचे बना लिए, तो मैं नीचे सोता हूँ। बाकी लड्डू की मम्मी, लड्डू और बिट्टू, ये तीनों ऊपर सोते हैं। तो गाइस निकिता ने चाय बना दी है और जल्दी से इसको फिनिश करते हैं क्योंकि मेरे भी क्या ही गले के अंदर हल्का सा खराश सी हो रही है। तो इस वजह निकिता को मैंने बोलता है कि इसके अंदर थोड़ा अदरक चाय डालना और तुलसी डालना, जिससे कि क्या है कि थोड़ा गले में थोड़ी खराश कम हो। तो मैं जल्दी से चाय फिनिश करता हूँ, फिर आपसे 2 ही सेकंड में मिलूँगा। गाइस आप सोच लेंगे भाई। देखो गाइस थोड़ी देरी हुई है, उसको 5-10 मिनट हुए मेरे पास आए और रोने लग गया है। हाँ बाबू देख, इधर देख। हाँ मतलब 5 मिनट से ज़्यादा नहीं हुई इसको और ये रोने लग गया है। इसको रोना स्टार्ट हो गया। बट यार माँ की ममता को याद कर रहा है ये। तो माँ की ममता को याद कर रहा है तो बाप की क्या। बेटा मैं भी तेरा बाप हूँ यार। देखो पता नहीं कैसे कर रहा है। क्या हुआ आज मेरे बब्बू, मेरी चांद आज मेरे कान। फाइनली माँ की ममता जाग गई है और दे दिया है माँ को। जैसे निकिता ने इसको गोदी में लिया, बिल्कुल देखो शांत हो गया है बिल्कुल। इसको बिल्कुल भी ऐसा वो नहीं है कि हाँ कि भाई, और मेरे पास गोदी में आते रोता है। आजा बाबू आजा, देख रहा है देखो, आजा। अब देखो मैं इसको लूंगा ना तो ये रोएगा मेरे पास। आजा लड्डू आजा। लेडी के पास मना ही नहीं करके आएगी ना। देख चॉकलेट देंगे डेली। प्यार दिखाओ थोड़े बच्चे के ऊपर। बच्चा प्यार तो है ही। तो लग रहा है इसके कुछ करते नहीं बेटा नहीं। देख ओ भाई, देखो ले भाई ले। इसको सुला दे यार। ये सोएगा नहीं मेरे को। तो लड्डू तो मेरे पास आ ही नहीं रहा। तो फाइनली लड्डू को रखने का जुगाड़ मैंने देख लिया है। इसको मैंने चला दिया यूट्यूब के अंदर चिड़िया रानी, और देखो अच्छे से देख रहा है मटक के। इसको ये यूट्यूब के अंदर जो चिड़िया रानी राइम्स है ये बड़ी पसंद है। तो फाइनली मैंने एक जुगाड़ निकाल लिया है इसको रखने का। आई नेल्ड इट माई सेल्फ। देखो कैसे देख रहा है। इसको ये जो राइम्स है ये बड़ी पसंद आती है। तो मेरे पास तो एक जुगाड़ हो गया है इसको रखने का। अब जब पता नहीं कब तक रहेगा, लेकिन कम से कम 10-15 मिनट यहाँ रहेगा। उसके बाद एक नया जुगाड़ और ढूंढेंगे। आजा बेटा आजा। हाँ अरे भाई आजकल तो ये बस आगे ना। अब गोदी में आ गए डैडी की, अब क्या टेंशन है तेरे को है? तेरी मम्मा भी आ गई तेरी।
बाबू को रुला के देखा। अब देख तेरी मम्मा भी आ गई, देख तेरी मम्मा भी आ गई यहाँ पे। देख, अब मम्मा रखेगी लड्डू को और डैडी फ्री हो गए। ओ बड़ी मुश्किल से रखा है, मेरे को पता है मैंने कैसे रखा। अरे भाई बाबू क्या हो गया तेरे? रख ले यार निकिता, इसको रख ले यार, रह ही नहीं रहा मेरे पास यार। तो गाइस फाइनली लड्डू सो चुका है और हम भी अब जल्दी से अपने जो काम है करने के उनको निपटा लेते हैं, क्योंकि ये अगर उठ गया तो घर में कुछ भी काम नहीं हो पाएगा, क्योंकि इसको रखना पड़ता है। और हमारी जो लाडो है वो भी सो ही रही है अभी, और निकिता भी इस मौके का फ़ायदा उठा के खाने वाना बनाने की तैयारी कर रही है। किसकी सब्ज़ी बना रही है? टमाटर की चटनी बना रही है, मतलब अच्छे से बनाना, गंदी बनाएगी। देखिए गाइस, दिखने में तो बड़ी अच्छी लग रही है, और देखते हैं। देखो फाइनली बाबू जग गया। देखो शैतान कैसे देख रहे टमक टमक के। बाबू उठ गए क्या आप? तो गाइस अभी नहा के आया था, और निकिता क्या है कि रोटी बना रही है, तो ये लड्डू रह नहीं रहा था तो इसको मैंने लिया। भी मैंने कपड़े भी नहीं पहने देखो, और निकिता और निकिता देखो रोटी बना रही है। मैं फटाफट रोटियां बना रही हूँ। क्या करे यार, रखना तो पड़ेगा ही, ऐसे थोड़ा ना काम चलेगा। तो जैसे बाथरूम से निकल के आया निकिता ने बोला इसको पकड़ो तभी रोटी बनेगी। अब देखो ये रह ही नहीं रहा मेरे पास, कैसे करता है ये आजकल। देखो देखो देखो, हाँ हाँ बेटा, हाँ हाँ आ रही है मम्मा, आ रही है यार, रुक जा 2 मिनट। बस अब निकलते हैं डॉक्टर के पास, क्योंकि मेरे को ऑफिस भी है 10 बजे। चलो चलो चलो, कितनी खांसी आ रही है इसके। चल चल बेटा, क्योंकि आधा घंटा कम से कम लगेगा डॉक्टर के पास। तो बस यहाँ से निकलते हैं, और क्योंकि फिर उसके बाद फिर मैं ऑफिस जाऊँगा, तो लॉक वॉक लगा देता हूँ। उतर गई बेटा, तो अंदर ही बैठी ना, आएगी तू भी। चलो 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 चलो, भीग जाओगे वरना। आ जाओ, चलो। हाँ हाँ चलो चलो। हॉस्पिटल के अंदर, और देखिए हमारे मेहमान बैठ गए, और इस नेबुलाइजर को मैं सेट कर देता हूँ। तो हेल्प करोगे थोड़ी मेरी? अब लड्डू का रोना स्टार्ट होने वाला है। हाँ तो खुशी हो रही है इसको। यार इसको हाथ पकड़ यार, ये लोग। तो गाइस अभी इसकी आदत पड़ चुकी है। लाइक रो के परेशान हो गया, चुप हो गया लाइक। हाँ लड्डू, हाँ अब नहीं रो रहा है। और देखो ये सबसे ज़्यादा मज़े लेती है यहाँ पे। हाँ बेटा ले लो मज़े, ले लो। हाँ ये मज़े लेती है लड्डू के। ये वापस उठ गया, फॉर्म में आ गया, वापस फॉर्म में आ गया। नहीं बेटा नहीं नहीं। तो भाई तो लड्डू को नेबुलाइज करा लिया है, और अब चलते हैं, क्योंकि बारिश भी तेज आ रही है और मैं भी ऑफिस के लिए लेट हूँ। इट्स ऑलरेडी 9:41। तो चलो गाइस जल्दी, तो चलते हैं जल्दी घर। भाई निकिता को ड्रॉप कर दिया है, बाय। निकिता को ड्रॉप कर दिया, और अब हम भी चलते हैं, क्योंकि आई एम ऑलरेडी ऑफिस के अंदर पहुंच चुका हूं। और आप मानोगे नहीं, हमें मतलब 10 बजने में सिर्फ 5 मिनट थे, फिर मैं ऑफिस में पहुंचा। यानी लेट होने से बाल बचा आज। ऑफिस में ऑलरेडी 3 बार लेट हो चुका हूं, ज़्यादा बार लेट अलाउ नहीं है। तो अभी अटेंडेंस भी लगा दी है, और अब काम स्टार्ट करते हैं। ये हमारे दोनों लोग हैं, इनको आप जानते होंगे, राजेंद्र जी। ये है विजय सर। तो
तो बस अभी काम स्टार्ट करते हैं, फिर शाम को घर चलेंगे, ठीक है। तो गाइस अभी लंच आवर हुआ है और अभी हम आए हैं बाहर वॉक करने। खाना खाने के बाद, एक्चुअली मैं तो खाना खा के आता हूँ घर पे, बाकी लोग लंच में खाना खाते हैं, तो उसके बाद हम थोड़ा वॉक करने आते हैं बाहर। तो ये हमारे बंदे आगे चल रहे हैं, वॉक कर रहे हैं। इन सबको आप जानते होंगे किसी न किसी तरह के, मेरे जो पिछले ब्लॉग्स हैं उसमें आपने देखा होगा। भादू जी नहीं आएगी परमिशन तो यार, कुछ करवाओ यार। वैसा ये आप ही तो सवाल है मेरे को ऐसे गिनौनी बात तो घलवा पाता नहीं। करवा यहाँ, हाँ करवा ले, हाँ करवा। अभी इसके कैमरे के सामने हो आप, हाँ कह दो आप कैमरे के सामने हो आप, कैमरे के साथ जो आ रहे हैं उनसे पूछो, वो हाँ करेंगे तो पार। 2000 years later. तो गाइस अभी घर पे आ चुका हूँ ऑफिस से एंड इट्स बीन 6:20 और ये हमारा लड्डू। कैसी है बेटा तबीयत तेरी? अरे कैसी है? क्या मना छो? बालो छे केम छे? मजा मचे देखो उसको लेने क्या कर रहा है कैमरे को। तू भी लॉगिंग कर ले लॉगिंग करेंगे, ये करेगा बाद में। हेलो गाइस, यहाँ पे दोनों भाई बहन खेल रहे हैं, और मैडम आटा छान रही है। आटा छान रही है, ढंग से छान। हाँ ये हुई ना बात। जल्दी जल्दी खाना बनाओ यार, भूख लग रही है। आप तो यार लेट कर दिया, आप तो खाना वाना खा लिया है और अब है थोड़ा स्टडी टाइम, थोड़ा पढ़ लेते हैं, उसके बाद थोड़ा वीडियो एडिटिंग करेंगे कल के वीडियो के लिए। ये है हमारे नोट्स। गाइस जब आप पढ़ रहे हो और कॉफ़ी आ जाए तो उसका मज़ा अलग ही होता है, और हमारी मिसेस हमारे लिए कॉफ़ी बना के लाई है, थैंक्स टू हर। कॉफी बनाने अगर मैं नहीं बना के देती ना तो क्या करते हैं पता है? दूध के अंदर जाके कॉफी पाउडर डाल के ऊपर से और लेके आ जाएंगे। इतना जोर आता है भाई हमारे लिए तो वही कॉफ़ी है, गरीब आदमी की कॉफ़ी है वो। तो गाइस आज की पढ़ाई समाप्त और अभी 10:30-11 बज भी चुके हैं और अभी थोड़ी थकान भी हो गई है और नींद भी आ रही है, तो सो जाते हैं। एडिटिंग सुबह करेंगे। एक्चुअली क्या है कि सारे काम एक साथ करना बड़ा मुश्किल होता है यार। आज मैंने बिट्टू को पढ़ाया भी नहीं, सॉरी बिट्टू। पढ़ा दूँगा बेटा, मैं तेरे को पढ़ाऊँगा, रो मत तू मेरे बेटा, रो मत। और आज बहुत होता है, रो मत तू। तो आज मैंने इसको पढ़ाया भी नहीं है और एडिटिंग भी नहीं की और बस पढ़ाई करिए। तो तो गाइस आज के ब्लॉग को फिर मैं यहीं पे एंड करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आपको ब्लॉग अच्छे लग रहे हो तो वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक बाय बाय।